अगर अभी तक आपने सोलापुर नामा को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी सब्सक्राइब करें प्रचाराचा लास्ट दिवस आहे आणि आमदार बरेच शिंदे शहर उत्तर आज आमची या ठिकाणी पदी पदयात्रा येणार आहे आणि शहर उत्तरच्या आशीर्वाद घेण्याकरता आज पूर्ण ही रॅली निघणार आहे तर त्यांना चौकात ही रॅली निघणार आहे चाटणा चौकात जाणार आहे न घोंगडे वस्ती विश्रांती चौक त्यानंतर बलिदान ललितांचा पूर्ण सराफ काटना सराब काटातून माणिक चौक माणिक चौक नवी पेठ या भागात ही रॅली निघत असताना आज वीस दिवस होतात प्रचार लावून अतिशय लोकांचा जबरदस्त या ठिकाणी प्रदेश आहे काँग्रेस पक्षाला लोकांनी ठरवलं आमदार कोणी ते उद्या खासदार होणार आहेत लोकांनी सभावी ठरला की आपल्या हक्काची लेख आपल्या सोलापूरची मुलगी यांना उद्या खासदार म्हणून लोकसभेत आपले लोक पाठवणार आहेत आणि जे बाहेरचे टोपरे आहेत लोकांनी ओळखले दहा वर्षामध्ये खासदार दिसला ना आणि आता म्हणून या तिसऱ्या टर्मला भारतीय जनता पार्टीवर कोण विश्वास ठेवायला तयार नाही प्रत्येक गावामध्ये शहरामध्ये आज आमदारपणे फार मोठा लोकांचा आश्चर्य रिस्पॉन्स आहे त्यामुळं उद्या सात तारखेला मी आपल्या माध्यमांना विनंती करतो की आपण आपलं वटना एक नंबरला ताईचा क्रमांक एक एक नंबर में अपने मतदान करा हुआ पहला प्रचंड मतदा आज प्रचार का लास्ट दिन है और सब तरफ देखने के बाद ऐसा लगता है कि तो अच्छे वोटों से जीत के आएंगी क्योंकि 10 साल में जो बीजेपी के खासदार बीचे भी ने और कुछ काम भी नहीं किया और मोदी ने जो जो वादे किए थे 2014 में उसमे से एक भी वादा उन्होंने पूरा नहीं किया है कुछ लोग रस्ते के बारे में बोलते हैं कि बीजेपी ने बहुत बड़े रस्ते किए लेकिन जितने रस्ते हो गए पूरे पे हो गए जो में हो गए खर्चा एक करोड़ है और एक करोड़ का रास्ता के जरिए दो साल में अगर उसके रिपेमेंट होती है तो उनको दस दस साल रिकॉर्डिंग के लिए दिया गया है इसलिए उस रस्ते में भी बहुत बड़ा भ्रष्टाचार वाजप के माध्यम से हुआ है और जो मैं न खाऊंगा न खाने दूंगा बोलने वाला साढ़े छह हजार करोड़ रुपए उन्होंने इलेक्ट्रिक बॉन्ड के माध्यम से लूटा है देश को लूटा है जीएसटी के माध्यम से बहुत बड़ा पैसा जमा सरकार को हुआ है वो भी जीएसटी का पैसे का हिसाब उन्होंने दिया नहीं वो पैसा कहाँ खर्चा किया उसका कुछ भी देश को पता नहीं है दो तो हजार की नोट निकाली थी कितने नोट छापे उसका कुछ हिसाब दिया नहीं है और दो हजार की नोट क्यों बंद की उसके बारे में भी बीजेपी बोलने वाले और आपको पंद्रह लाख हर आदमी को दूंगा बोलने वाले खुद के अकाउंट में साढ़े छह हजार करोड़ रुपए तो जमा किए लेकिन भारतीय लोगों के खाते में, में पंद्रह भी साधे जमा नहीं कर सके ये पूरी जो उनकी जो भी है दस साल की वो तो देश का हर नागरिक याद रखते हुए इस साल सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस को वोटिंग करेगा महाविकास आघाड़ी को वोटिंग करेगा ऐसा विश्वास मुझे मुझे लगता है